नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी के लिए एक ज़बरदस्त प्रोडक्ट लेके आया हूँ। अल्टॉस का हील कप सिरप। ये खांसी के लिए, कैसी भी खांसी हो, पुरानी, बलगम या सूखी खांसी, सभी प्रकार की खांसी में यह निजात दिलाता है। इसमें बहुत ही बहुमूल्य जड़ी बूटियाँ हैं। इसमें है मुलेठी, वास्का, तुलसी और सतपुदीना। ऐसी बहुमूल्य जड़ी बूटियों का ये मिश्रण है। ये हील कप सिर्फ अल्टोस का। कैसी भी पुरानी खांसी हो, इसे रोजाना तीन टाइम रेगुलर लेने से एक हफ्ते में आपकी खांसी पूर्णतः ठीक हो जाएगी। आप स्वस्थ हो जाएंगे। अल्टोस का हील कप सिरप और इसका लेने की मैं सेवन विधि बताता हूँ। 1 से 3 वर्ष के बच्चों के लिए आधा से 1 चम्मच, और 3 से 10 वर्ष के बच्चों के लिए 1 से 2 चम्मच, और वयस्कों के लिए 1 से 2 चम्मच तीनों टाइम। या इसमें गुनगुने पानी में भी ले सकते हैं, और इसे तुलसी पाउडर में मिला के भी ले सकते हैं। ये बहुत ही शानदार प्रोडक्ट है। आपके लिए मैं ये दिखा भी रहा हूँ थोड़ा सा। वाह, इसका कलर ब्लू है। देखिए सर आप लोग, इसमें तुलसी है इसलिए इसका कलर ब्लू दिख रहा है। वाह, ऐसा लग रहा है जैसे कि बहुत ही शानदार। जी, तो मैं आप लोगों से यही आशा करता हूँ कि आप आयुर्वेद लेना स्टार्ट कर दीजिए और स्वस्थ रहिए, खुश रहिए। ओके, नमस्कार।